દિલ્હીના ગાંધી વિહાર વિસ્તારમાં રહેતા યુપીએસસી પરીક્ષા આપનાર રામકેશ મીણા જેની ઉંમર બત્રીસ વર્ષની હતી તેના સન સન્નાટીભર્યા હત્યાનો કેસ ઉકેલાઈ ગયો છે એકવીસ વર્ષીય ગર્લફ્રેન્ડ અમૃતા ચૌહાણે તેના દોસ્તો સાથે મળીને તેના લિવન પાર્ટનર રામકેશ મીણાની હત્યા કરી નાખી અમૃતાએ ક્રાઇમ સિરીઝ જોઈને બોયફ્રેન્ડની હત્યાનો પ્લાન બનાવ્યો અમૃતા ચૌહાણનો આરોપ છે કે મૃતક રામકેશે તેના અશ્લીલ ફોટો અને વિડીયો લીધા અને તેને તેના લેપટોપમાં સ્ટોર કર્યા જ્યારે અમૃતાએ તેને ફોટો અને વિડીયો ડિલીટ કરવાનું કહ્યું ત્યારે રામકેશે ના પાડી દીધી જેના કારણે હત્યા થઈ છઠ્ઠી ઓક્ટોબરના રોજ ગાંધી વિહારના ચોથા માળે આગ લાગી શરૂઆતમાં એવું કહેવામાં આવ્યું કે એસી સિસ્ટમમાં વિસ્ફોટ થયો હતો અને આગ ઓલવ્યા પછી પોલીસને રામકેશ મીણાનો સળગેલો મૃતદેહ મળ્યો તપાસમાં સીસીટીવી ફૂટેજની સામે આવ્યું છે કે બે માસ્ક પહેરેલા માણસો ઘરમાં પ્રવેશે છે અને બહાર નીકળતા દેખાય છે માસ્ક પહેરેલા માણસો સાથે જ વિસ્ફોટ થાય અમૃતા અને સુમિત ઘરમાં ઘુસી ગયા હતા છઠ્ઠી માર્ચના રોજ અને રામકેશનું સૌથી પહેલા ગળું દબાવ્યું ત્યારબાદ તેને તેના શરીર પર ઘી તેલ અને દારૂ પણ છાંટ્યું અને હત્યા કરી દીધી ત્યારબાદ आर ओ पी सुमिते किचन माथी गैस सिलेंडर खेची લાવ्यो અને તેને રામકેશના માથા નજીક મૂક્યો ત્યારબાદ તેણે સિલિન્ડર ચાલુ કરી દીધું અને રૂમ બંધ કરી તે ફરાર થઈ ગયા આ બાદ તરત blast થયો અને તેમાં રામકેશ સર્જી ગયો 6 ઓક્ટોબર કો ہمارے پاس એક આગ કે કોલ આવી थी कि एक blast होने से आग लग गई है उसके बाद टीम वहां पे पहुंचती है और इनिशियली उसी हिसाब से تفتیش سٹارٹ ہوتی ہے اور اس میں گریजुअली हम लोगों के सामने कुछ ऐसे फैक्ट्स आते हैं जो फैमिली के एग्जामिनेशन से फ्रेंड्स के एग्जामिनेशन से सामने आते हैं कि देर अ सस्पिशन दैट इट माइट नॉट बी एन एक्सीडेंट इट माइट बी अ मर्डर तो उसके बाद हम उस एंगल से वापस उसकी सर्च स्टार्ट करते हैं हमने सीन ऑफ क्राइम तो सील ही किया हुआ था एफ एस एल से एग्जामिनेशन होता है और सीसीटी वी फुटेजेज हम लोग स्कैन करना स्टार्ट करते हैं तो उसमें कुछ सस्पिशियस मूवमेंट्स हम लोगों को दिखती है वारदात से कुछ टाइम पहले की उसमें लोग मफल फेस में जा रहे हैं फिर आ रहे हैं बाहर तीन लोग उसके अचानक बाद में ब्लास्ट हो रहा है तो दिस वॉज ऑल डाउटफुल उसके तो बाद हमने इन लोगों को स्पॉट किया इनको ट्रेस किया और इनके फ़ोन स्विच ऑफ थे सबके जो भी हमारे सस्पेक्ट्स थे और इससे हमारा शक और पुख्ता हो गया इस पर और हमने इनको कई जगह रेड करनी पड़ी उसके बाद हम लोगों ने इन तीनों को हिरासत में लिया है जिसमें एक तो महिला थी और दो पुरुष थे और इसमें जो महिला थी उसका डिसीज़ के साथ वो रह रही थी और उसमें उसका एलिगेशन ये था कि इसके पास मेरे कुछ ऑबसिन वीडियोस है जो ये डिलीट नहीं कर रहा है तो इस वजह से उन्होंने पूरी साजिश को अंजाम दिया उसमें वो जो दूसरे दो पुरुष थे उसमें से एक जो था सुमित कश्यप वो इसके साथ लेडी के साथ पहले इनका रिलेशन रहा हुआ है तो उसने इसके साथ अपनी बात बताई कि ऐसा है तो देन दे ट्राइड टू किल हिम और इसमें उन्होंने पूरा उसको एक तरीके से ऐसी जो टीवी सीरीज में देखते हैं क्राइम सीरीज में देखते हैं वैसी तरह का सीन बनाने का कोशिश किया इसके अंदर उसको पहले तो उसको उन्होंने स्ट्रेंगुलेट करके गला दबा के उसको मार दिया उसके बाद घी तेल सब उस पर डाल के उसके अंदर आग लगा दी और पास में सिलेंडर का रेगुलेटर खोल के उन्होंने ऑन कर दिया क्योंकि जो वो सुमित कश्यप था ही ऑज एन एलपीजी डिस्ट्रीब्यूटर तो उसको आइडिया था गैस कैसे काम करके कितने टाइम में बम फट सकता है ये वो तो इस वजह से उन्होंने सिलेंडर वहाँ पे रखा और उससे थोड़े टाइम बाद वो निकलने में सफल हुए और उन्होंने गेट का थोड़ा सा पोर्शन तोड़ के जाली तोड़ के अंदर से लैच लगा दिया ताकि ये लगे कि कोई बाहर से एंट्री नहीं हुई अंदर से बंद है बट फिर फॉरेंसिक के अंदर भी इन लोगों के हम लोगों को भी एविडेंसेस मिले इस तरह की चीज़ें जो थी वो सारे हमने कोरोबोरेट करी बॉडी का बर्न किस तरीके से हुआ है कितना एक्सटेंट ऑफ बर्न है उन सारे से भी कुछ चीज़ें क्लियर हुई एंड सारे फैक्ट्स कोरोबोरेट होके जब हमने इनको पकड़ा और इनसे कन्फेशन जब इन्होंने किया तो क्लियरली यही पता चला कि हाँ इन्होंने पूरी साजिश बनाई थी जिससे कि इसको एक्सीडेंट बना दिया है यस बिल्कुल तो सर उसमें देखा गया था कि जब वो स्पॉट पर पहुंचे थे और घटना को अंजाम देने के बाद कुछ पेन ड्राइव और हार्ड डिस्क वगैरह सब लेकर चले गए थे हाँ वो उन्होंने हार्ड उसकी उनको जो डाउट था इसलिए वो सारे लैपटॉप हार्ड डिस्क और उसके कुछ सामान वहां से लेकर चले गए थे तो उसमें से काफ़ी कुछ सामान तो उसकी निशानदेही पे रिकवर भी हो चुका है तो सर अफ्यूज़ की अफ्यूज़ वॉज प्रिपेयरिंग फॉर यू पी एस सी इस नेम वॉज रामकेश मीणा

આ ડિસ્ક મેળવવા અને સંબંધનો અંત લાવવા માટે આ હત્યાનું કાવતરું ઘડવામાં આવ્યું